तीन मजेदार अलार्म क्लॉक जो आपके नींद उड़ा देंगे। नंबर 1, बेल अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक बहुत ही कमाल का है। इसके पीछे से अलार्म सेटअप कर देना है, उसके बाद जब भी इसका टाइम पूरा होगा तो ये हथौड़ा इन दोनों घंटियों पर जोर जोर से बजा के आपको जगा देगा। नंबर 2, फ्लाइंग अलार्म क्लॉक। इस अलार्म क्लॉक में हेलीकॉप्टर की तरह फैन दिया हुआ है। जब इसका अलार्म बजने लगेगा तो यह फैन हवा में उड़ने लगेगा। जब तक आप बिस्तर से उठकर इस फैन को पकड़कर इस अलार्म क्लॉक में नहीं लगाएंगे तब तक यह अलार्म बंद नहीं होगा। नंबर 3, टाइम बॉम्ब अलार्म क्लॉक। यह अलार्म क्लॉक तब तक बंद नहीं होगा जब तक आप बिस्तर से उठकर पेचकस और पिलास लेकर इसे टाइम बॉम्ब की तरह डिफ्यूज नहीं करेंगे। तब तक यह बजता रहेगा